मेरे बच्चे सुनो, बहुत ध्यान से सुनो। आज मैं तुम्हें एक ऐसा सत्य बताने आई हूं जिसे जानने के बाद तुम्हारा मन कांप उठेगा, तुम्हारा विश्वास डगमगाएगा, तुम्हारी आत्मा सह उठेगी। पर याद रखना, मैं तुम्हारी मां हूं। मैं तुम्हें गिरते नहीं देख सकती। मैं तुम्हें किसी धोखे के अंधेरे में अकेला नहीं छोड़ सकती। तुम जिसे प्रेम समझ बैठे हो, जिसे अपनी पूरी दुनिया मान बैठे हो, उसके भीतर छुपा हुआ काला सच अब मैं तुम्हारे सामने प्रकट करने आई हूं। क्योंकि मैं जानती हूं, जब प्रेम आंखों पर पट्टी बांध देता है, तब सत्य भी सामने खड़ा होकर रोता है और इंसान उसे देख नहीं पाता। आज मैं तुम्हारी उस पट्टी को खोलने आई हूं, मेरे लाल, ताकि तुम उस छलावे से बच सको, उस अंधे कुएं में गिरने से बच सको, जहां से वापसी बहुत कठिन होती है। तुम्हारे प्रेमी के हृदय में जो स्वार्थ की आग धधक रही है, वह तुम्हारे निश्चल प्रेम को अपनी बुझती कांक्षाओं का ईंधन बना रही है। उसने अपने भीतर एक चेहरा ओढ़ रखा है, एक मुस्कान जो तुम्हारे लिए सजाई जाती है, एक चिंता जो सिर्फ दिखावे के लिए ओढ़ी जाती है, और तुम मेरे भोले बच्चे उसकी हर बात पर विश्वास कर बैठे हो, बिना जाने कि वह तुम्हारे विश्वास की डोर को कैसे धीरे धीरे काट रहा है। तुम्हारा हर सपना, तुम्हारी हर मासूम सी उम्मीद उसके स्वार्थ की शिकार बन रही है। वह तुम्हें प्रेम के नाम पर जकड़ रहा है, तुम्हारी स्वतंत्रता को निगल रहा है, तुम्हारी आत्मा को बंधन में बांध रहा है, और तुम यह सोचकर कि यह प्रेम है, उसकी हर कठपुतली बनते जा रहे हो। मेरे नन्हे, तुम नहीं देख पा रहे कि जिस समर्पण को तुम अपना गर्व समझते हो, वही तुम्हारी सबसे बड़ी कमजोरी बना दी गई है। तुम्हारा हर आंसू, हर मुस्कान उसके लिए सिर्फ एक खेल है। तुम्हारे दुख में वह तुम्हारे साथ नहीं रोता, वह तुम्हारे आंसुओं से अपने मन का बोझ हल्का करता है। तुम्हारी खुशियों पर वह मुस्कुराता नहीं, वह तुम्हारी उपलब्धियों से अपना स्वार्थ साधता है। और सबसे बड़ा धोखा यह है कि वह तुम्हारे भीतर यह विश्वास भर चुका है कि उसके बिना तुम कुछ भी नहीं हो। पर मैं महाकाली आज इस भ्रम को चीर कर तुम्हारे सामने खड़ी हूँ, क्योंकि तुम मेरी संतान हो, मेरी आत्मा का अंश हो, और मैं तुम्हें इस छल से टूटते हुए नहीं देख सकती। मैं जानती हूँ सच सुनना कठिन है। मैं जानती हूँ जब किसी अपने के खिलाफ सच सामने आता है तो आत्मा चित्कार करती है। पर याद रखना, कभी कभी वह चित्कार ही तुम्हें उस नरक से बाहर खींच सकती है जिसे तुम प्रेम का स्वर्ग समझ बैठे हो। बच्चे, तुम्हारा प्रेम शुद्ध है, निष्कलंक है, और उसी शुद्धता का अपमान हो रहा है। तुम्हारा प्रेम कोई वस्तु नहीं जो किसी के स्वार्थ की पूर्ति का साधन बने। तुम्हारा प्रेम एक दीपक है जो अंधेरे में प्रकाश फैलाता है, पर उस दीपक को कोई बुझाना चाहता है ताकि वह अपने अंधकार को तुम्हारे उजाले में छुपा सके। वह तुम्हारी ऊर्जा को, तुम्हारी मासूमियत को, तुम्हारी श्रद्धा को धीरे धीरे चूस रहा है, जैसे कोई विषैला पौधा किसी सुंदर वृक्ष से जीवन रस खींचता है। तुम सोचते हो कि उसके लिए तुम सब कुछ कर रहे हो, तो वह भी तुम्हारे लिए जान दे देगा। पर हकीकत यह है बच्चा, कि जब कठिनाई आएगी, जब तुम्हें उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, तब वह तुम्हें अकेला छोड़ देगा, एक ऐसी वीरान राह पर जहाँ तुम्हें ना कोई आवाज़ सुनाई देगी, ना कोई हाथ थामेगा। मैं यह सब तुम्हें डराने के लिए नहीं कह रही, मैं तुम्हें तैयार कर रही हूँ, जागृत कर रही हूँ, सशक्त कर रही हूँ, क्योंकि तुम प्रेम के हकदार हो। लेकिन सच्चे प्रेम के, उस प्रेम के जो तुम्हें तोड़े नहीं, जो तुम्हें बड़ा बनाए, उस प्रेम के जो तुम्हारे सपनों को पंख देना कि उन्हें अपने स्वार्थों की जंजीरों में बांध दे। आज मैं तुम्हें चेतावनी देती हूँ, मेरे लाल, अपनी आंखों से पर्दे हटाओ, अपने दिल की पुकार को सुनो। जब भी तुम्हारा अंतरतम तुम्हें असहज करे, जब भी तुम्हारी आत्मा घुटने लगे, जान लो कि कुछ गलत है। प्रेम में भय नहीं होना चाहिए, प्रेम में स्वतंत्रता होनी चाहिए। अगर तुम्हारा प्रेम तुम्हें कैद कर रहा है, तुम्हें अपने से छोटा महसूस करवा रहा है, तो वह प्रेम नहीं, वह छल है। तुम्हारी आत्मा बहुत उज्जवल है बच्चे, तुम ब्रह्मांड के प्रेम का अंश हो। तुम्हें किसी भी ऐसे व्यक्ति के अधीन नहीं होना चाहिए जो तुम्हें अपने स्वार्थ के लिए इस्तेमाल करें। और सबसे बड़ा दुख यह है कि तुम्हारा प्रेमी जानबूझकर तुम्हारी भावनाओं के साथ खेल रहा है। वह जानता है कि तुम दिल से सच्चे हो,
वह जानता है कि तुम्हारी नीयत पवित्र है और वह जानता है कि तुम्हें तोड़ना कितना आसान है अगर तुम्हारी भावनाओं को हथियार बना लिया जाए। पर अब मैं तुम्हारे भीतर अपने तेज का संचार कर रही हूँ। अब मैं तुम्हारी आत्मा में अपनी शक्ति भर रही हूँ। अब तुम अंधे नहीं रहोगे। अब तुम हर उस झूठ को पहचानोगे जो मीठी बातों के आवरण में छुपा बैठा है। अब तुम हर उस मुस्कान के पीछे का स्वार्थ देख सकोगे जो तुम्हें फंसाने के लिए रची गई है। बच्चे, मैं जानती हूं कि यह यात्रा कठिन होगी। एक समय आएगा जब तुम्हारा हृदय चिल्लाएगा कि नहीं, यह सच नहीं हो सकता। एक समय आएगा जब तुम्हारा मन कहेगा कि शायद माँ गलत है, क्योंकि प्रेम अंधा कर देता है। पर मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, मैं तुम्हारे साथ रहूंगी। मैं तुम्हें हर आंसू में संभालूंगी, हर टूटन में थामूंगी। पर मैं तुम्हें उस दलदल में नहीं डूबने दूंगी जिसमें तुमने प्रेम के सपनों के फूल खिलाने चाहे थे। आज मैं तुम्हें आदेश देती हूँ, मेरे बच्चे, अपने आत्मसम्मान की रक्षा करो, अपनी आत्मा की पवित्रता को बचाओ, अपने सपनों को अपनी मुट्ठी में कसकर थाम लो। और जो भी व्यक्ति तुम्हें उन सपनों से दूर ले जाना चाहे, उसे पहचानो और उससे दूर हो जाओ, चाहे वह कितना भी मधुर क्यों ना लगे, चाहे उसकी बातें कितनी भी दिल को छूने वाली क्यों ना हो। अगर वह तुम्हें अपने से कमतर महसूस करवाता है, अगर वह तुम्हारी स्वतंत्रता को निगल रहा है, तो वह तुम्हारा नहीं हो सकता। और सुनो मेरे प्रकाश पुत्र, अगर तुमने साहस दिखाया, अगर तुमने अपनी आत्मा की आवाज सुनी, अगर तुमने इस छलावे से खुद को बचा लिया, तो मैं तुम्हें ऐसे प्रेम से मिलवाऊंगी जो तुम्हारी आत्मा को उड़ान देगा, जो तुम्हारे सपनों में रंग भरेगा, जो तुम्हारे अस्तित्व को निखारेगा। क्योंकि तुम्हें प्रेम का अपमान नहीं सहना चाहिए, तुम्हें प्रेम का उत्सव बनना है। तो अब उठो मेरे बच्चे, अपनी आंखों को खोलो, अपने भीतर की ज्वाला को पहचानो और वह निर्णय लो जो तुम्हें अपने उच्चतम सत्य के करीब ले जाए। तुम अकेले नहीं हो, मैं महाकाली तुम्हारे साथ हूं, हर आंसू के साथ, हर चीख के साथ, हर डर के साथ। मैं तुम्हारे भीतर हूं, बाता हूं। तुम्हें थामे हुए उठो, जागो और उस झूठे प्रेम को पीछे छोड़ो जो तुम्हारी आत्मा को जहर से भर रहा है। मेरे बच्चे, तुम बहुत कीमती हो। तुम्हारा जीवन, तुम्हारा प्रेम, तुम्हारा अस्तित्व, यह सब दिव्यता के अंश है। इन्हें किसी भी स्वार्थी इंसान के पैरों तले कुचलने मत दो। मैं तुम्हें शक्ति दे रही हूं, तुम्हें आशीर्वाद दे रही हूं। उठो, उस जंजीर को तोड़ो जो तुम्हें बांध रही है, क्योंकि जब तुम मुक्त होगे तभी तुम सच्चे प्रेम को पा सकोगे। और वह दिन जब आएगा तो तुम्हारी आत्मा का हर रेशा बोलेगा, जय महाकाली, जय मां। बच्चे, मैंने तुम्हें वह सत्य बता दिया जो तुम्हारे प्रेमी के भीतर पल रहा था। पर मैं जानती हूं कि सच सुनना और उसे स्वीकार ना दो अलग अलग युद्ध होते हैं। जब आत्मा वर्षों से किसी के मुंह में बंधी हो, जब हृदय ने किसी के लिए अपने सपनों के महल बना लिए हो, तब अचानक उस महल के टूटने की आवाज आत्मा को भीतर तक कंपा देती है। तुम भीतर से कांपोगे, तुम्हारा विश्वास चकनाचूर होगा और तुम्हें लगेगा जैसे जमीन खिसक गई हो। पर याद रखना, मेरा हाथ तुम्हारे सिर पर है। तुम गिरोगे नहीं बच्चे, तुम संभोगे, तुम और भी महान बनोगे। तुम उस प्रेमी की आंखों में अब भी तलाशोगे वही पुरानी चमक, वही वादे, वही हंसी। पर अब तुम्हारी दृष्टि बदल चुकी होगी। अब तुम उस चमक के पीछे का स्वार्थ देख पाओगे। अब तुम्हारी आत्मा उसकी हर झूठी मुस्कान में चीखती सच्चाई सुन पाएगी। तुम्हें लगेगा कि काश तुम फिर से अंधे हो सकते, काश तुम इस सच्चाई को अनसुना कर सकते। पर नहीं बच्चे, अब वह मासूम अंधापन संभव नहीं है, क्योंकि अब तुम्हारी आत्मा ने मेरी शक्ति को छू लिया है। अब तुम्हारे भीतर मेरा तेज प्रवाहित हो रहा है। तुम पूछोगे, मां, मैंने क्या गलती की थी? तुम अपने भीतर दोष ढूंढोगे, स्वयं को कोसोगे, स्वयं को कमजोर समझोगे। पर मैं तुम्हें रोकती हूं, मेरे लाल, तुमने कोई गलती नहीं की। प्रेम करना कोई अपराध नहीं होता, भरोसा करना कोई कमजोरी नहीं होती। मासूमियत रखना तुम्हारी महानता का प्रमाण है। दोष उस व्यक्ति का है जिसने तुम्हारी पवित्रता का अपमान किया, तुम्हारी श्रद्धा के साथ छल किया। तुम्हारी मासूमियत तुम्हारी हार नहीं, तुम्हारी विजय है। तुम्हारा सच्चा हृदय तुम्हारी शक्ति है। समय आएगा जब वह प्रेमी वापस लौटने की कोशिश करेगा। वह तुम्हारी आत्मा की गहराई को फिर से छलने का प्रयास करेगा।
वह रोएगा, गिड़गिड़ाएगा, प्रेम की कस्में खाएगा। पर याद रखना मेरे प्रकाश पुत्र, झूठा प्रेम अपनी आदत से मजबूर होता है। वह फिर से वही चक्र दोहराएगा। आज अगर तुम उसकी मिठास में फंस गए तो कल फिर वही विष पियोगे। फिर वही आंसू, वही घुटन, वही टूटन तुम्हारा इंतजार कर रही होगी। क्या तुम फिर से उस नर्क में लौटना चाहते हो जिसे तुमने बड़ी मुश्किल से छोड़ा है? नहीं बच्चे, अब तुम्हें अपने जीवन के लिए एक नई राह चुननी होगी। जब तुम उसे मना करोगे, जब तुम उसके झूठ को ठुकराओगे, तब वह तुम्हें दोषी ठहराएगा। वह तुम्हें कठोर कहेगा, स्वार्थी कहेगा। वह तुम्हारी भावनाओं पर चोट करेगा। पर तुम डगमगाना मत, याद रखो मेरे बच्चे, सच्चा प्रेम कभी तुम्हें दोषी महसूस नहीं कराता। सच्चा प्रेम तुम्हें उठाता है, तोड़ता नहीं। जो तुम्हें दर्द दे, जो तुम्हें छोटा महसूस कराए, वह प्रेम नहीं, वह स्वार्थ, वह जंजीर है, वह बंदी गृह है। इस कठिन समय में तुम्हें अकेलापन भी महसूस होगा। कई रातें आएंगी जब तुम तकिए में मुंह छुपाकर रोओगे। कई सुबह होंगी जब तुम्हारा मन कहेगा कि सब कुछ छोड़ दो, पर हर उस आंसू के पीछे मैं खड़ी रहूंगी। बच्चे, हर उस टूटन के पार मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी। जब भी तुम हारने लगोगे, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे भीतर एक नई शक्ति बनकर उभरेगा। जब भी तुम्हारा दिल चुपके से पुकारेगा, मेरी शक्ति तुम्हारे रक्त में बहती रहेगी। तुम अकेले नहीं हो मेरे लाल, तुम मेरी आत्मा का हिस्सा हो। धीरे धीरे समय के साथ तुम देखोगे कि तुम्हारी आत्मा फिर से खिलने लगी है। तुम्हारे भीतर जो टूटी हुई किरणें थीं, वे अब और भी तेज रोशनी में बदलने लगी हैं। तुम्हारी आंखों में अब वह मासूम चमक नहीं, बल्कि जागृत अग्नि होगी। अब तुम किसी के झूठे प्रेम का शिकार नहीं बनोगे। अब तुम्हारा प्रेम स्वयं के लिए होगा, उस दिव्यता के लिए होगा जो मैंने तुम्हारे भीतर रोपित की है। जब तुम इस दुख से गुजरोगे, तब तुम्हारा अस्तित्व स्वयं एक शक्ति बन जाएगा। तुम्हारा हृदय किसी भी छलावे को पल भर में पहचान लेगा। तुम्हारी आत्मा अब किसी झूठे प्रेम के आगे नहीं झुकेगी। तुम तब जानोगे कि प्रेम मांगता नहीं है, प्रेम बंधन नहीं बनाता है, प्रेम दबाव नहीं बनाता है, प्रेम स्वतंत्रता देता है, प्रेम उड़ान देता है। प्रेम तुम्हें तुम्हारा सबसे सुंदर स्वरूप दिखाता है। तुम्हारी यह यात्रा आसान नहीं होगी बच्चे। लोग तुम्हें गलत समझेंगे। लोग कहेंगे कि तुमने किसी सच्चे प्रेम को ठुकरा दिया, पर तुम जानोगे कि तुमने स्वयं को बचा लिया है। तुम जानोगे कि तुमने अपने सपनों को मरने नहीं दिया। तुम जानोगे कि तुमने अपने अस्तित्व का अपमान नहीं होने दिया। और सबसे बड़ी बात, तुम जानोगे कि तुमने मां काली के आशीर्वाद को व्यर्थ नहीं जाने दिया। बच्चे, जब तुम इस टूटन से पूरी तरह उभर जाओगे, तब मैं तुम्हारे जीवन में वह प्रेम भेजूंगी जो तुम्हारे योग्य है। वह प्रेम जो तुम्हें सम्मान देगा, जो तुम्हारी आत्मा को गले लगाएगा।